अरे बेटा सुनो। तभी आंटी कहती है, बेटा थोड़ी हमारी फाइल उठा दोगे क्या? तो लड़की कहती है, क्यों और किस खुशी में तुम्हारी फाइल उठा दूं? तो आंटी कहती है, अरे बेटा ये मुझसे उठाई नहीं जा रही तो मदद कर दो ना थोड़ा हमारी। तो लड़की कहती है, वैसे करोगे क्या इस फाइल का? तो आंटी कहती है, बेटा आज ना कंपनी में हमारी इंटरव्यू है तो ओ ही देने जा रही। तभी ये दुष्ट लड़की पैर मारकर आंटी की वैशाखी नीचे गिरा देती है। तो आंटी कहती है, अरे बेटा तूने ये क्या कर दिया? मैंने तो तुमसे मदद मांगी थी पर तूने तो हमारी वैशाखी गिरा दी। तो लड़की कहती है, क्या करोगे? जॉब लेके इस उम्र में चल घर वापस चले जा क्योंकि तुम्हें कोई नहीं जॉब दे सकता। तो आंटी कहती है, अरे बेटा तुम कैसी बातें कर रही हो? जॉब होना या ना होना ये तो ऊपर वाले ही डिसाइड करेंगे, पर तूने जो की है मेरे साथ वो ठीक नहीं करी हो। लेकिन आगे अब आंटी ने लड़की के साथ जो किया वो देखने से पहले। रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आएगा। पहले तभी इंटरव्यू लेने के लिए आंटी आती है तो इधर बैठे सभी का होश उड़ जाता है। तभी आंटी एक लड़की को सिलेक्शन करके बाकी को वहाँ से भगा देती है क्योंकि आंटी लंगड़े बनकर सबका इंटरव्यू पहले ही ले चुकी होती है।